हेलो फ्रेंड्स, तो आज के सामने फिर से कुछ लाए हैं, अमेजन से मंगाए हैं। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे हम मंगाए हैं डेटॉल का डिसइंफेक्टेंट स्प्रे। अनबॉक्सिंग इसका कॉम्बो पैक 2 मंगाए हैं। काफ़ी डिस्काउंट मिल गया है हमको। ये लगभग 160 का पड़ रहा है, लेकिन 130 का पड़ गया है लगभग। ऑफर में था, 2 लिए हैं तो 30 मतलब 60 रुपये का डिस्काउंट हो गया है। काफ़ी अच्छा है। सबसे अच्छा रिव्यू भी इसका है, 4.5 तक का रिव्यू है। और इस समय कोरोना से बचने के लिए काफ़ी अच्छा है। इनको डिसइंफेक्टेंट हर जगह मारना चाहिए, जस्ट लाइक देख के मुझे उसे मार देना चाहिए, जितने भी सामान है उसको सैनिटाइज करने के लिए। तो फ्रेंड्स, इसका लिंक हम लाइक के ऊपर बटन है, 3 डॉट बटन, उस पर क्लिक करें, डिस्क्रिप्शन होगा, उसी में जाके परचेस कर सकते हैं, लिंक दिए हैं। थैंक यू।